मंदिर से दर्शन करके हम लोग चले जाते हैं। करीबन मंदिर से 500 मीटर की दूरी पर एक हॉस्पिटल था, जहां हम लोगों ने अपने सोने की व्यवस्था की थी, जहां पर हमको 30 रुपए में एक गद्दा और एक बेड मिला था। लेटने के लिए हमने 2 गद्दे और 2 बेड ले लिए थे। फिर हमने तीनों साइकिल खड़ी करके चले गए खाने की तलाश में। फिर हमको हॉस्पिटल के सामने एक खाने की रेहड़ी लगी थी, जहां पर 40 रुपए पर प्लेट खाना मिल रहा था। हमने खाने की 2 प्लेट ले लिया और पेट भर के खाना खाया। और हाँ, प्लेट में 4 रोटी और छोले की सब्जी लगी थी।